इधर वो दिखाएं, वो मुर्गा मुर्गी से ब्रीड कर रहा है, लेकिन ये सिर्फ एक ही मुर्गा है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। आज हम आपको अपने फार्म की सैर कराएंगे। तो हमारा ये फार्म है, हमारा एक ये डबल मंजिल फार्म है, एक नीचे मंजिल है, एक इसके ऊपर है, 2 फ्लोर हैं इसके। और उसके अलावा हम आपको अपने डेरे की भी सैर कराएंगे। और आज स्पेशली फार्म की सैर करवाते हुए हम आपको अपने फार्म का इंटरव्यू करवाते हैं, इंट्रोडक्शन कराते हैं, या फिर आपको हम अपने फार्म का व्यू दिखाते हैं। चलिए आ जाए। और ये हो गया दरवाजा ओपन जी। और ये हमारे जो है फार्म के जो मुर्गियां अंडे दे रही हैं, वो ये अंडे ला के इधर बाल्टियाँ हैं, जो ये बाल्टियों में ला के तो ऐसे रखते हैं। उसके बाद ये हाथों में लगा के ना, ये 4 पकड़ के, एक दफ़ा में 8 पकड़ के ये लगाते हैं। एक ट्रे में 30 अंडे होते हैं और 12 ट्रेवों की एक पेटी होती है। तो इस तरह ये काम करते हैं और बहुत खूबसूरत। अगर कोई इसका कस्टमर आ जाए तो ये इधर से शापर में से शापर निकालते हैं, उनको अंडे दे के तो अपनी जेब गर्म कर लेते हैं। चलिए हम आपको दिखाते हैं कि अभी ये मुर्गियां क्या खाती हैं। तो मुर्गियां ये खाती हैं, हम अपने फार्म में हैं तो मुर्गियां ये फीड खाती हैं, ये इनकी खुराक है। तो बड़ी स्पेशल किस्म की ये खुराक होती है। ये एक तोड़ा भी अभी तकरीबन 2700 रुपये का है और ये इस्लामाबाद फीड्स है। इसका वजन 50 किलो है और 13 नंबर फीड है। कुछ 12 नंबर होती है, एक 9 नंबर भी होती है, लेकिन ये 13 नंबर सबसे हैवी इनको पड़ती है। और ये जिधर से आई है इसका एड्रेस भी लिखा हुआ है, काड़ा से इनका फ़ोन नंबर भी लिखा हुआ है। आप रब्ता भी कर सकते हैं अगर किसी ने फार्म डाला और वो, या फिर कोई देसी मुर्गियों के लिए लेना चाहे फीड। तो चलिए आपको हम अपने फार्म का अंदर का व्यू दिखाते हैं। फाइनली हम अभी अपने फार्म में आ चुके हैं। तो हम आपको ये दिखाएं कि ये फार्म में अभी काफ़ी ज़्यादा मुर्गियाँ कुछ गंदी हो चुकी हैं। उसकी वजह ये है कि नीचे थोड़ा सा वो यानी कि बारिशों की वजह से अंदर कीचड़ हो गया था, वो अभी बाहर निकाल रहे हैं। बैठे इतनी ज़्यादा तो इनकी सफाई भी ज़रूरी होती है, वो करवाते। तो ये जो है इसके अलावा अंडे कैसे निकालते हैं ये देखें कि ये जो है एक एक बर्तन लगा हुआ है, इधर तोड़ का, इधर पूरी लाइन बर्तनों की है। तो इन बर्तन में ये डालते हैं, एक जो है एक बोरी उसके 2 हिस्से करके तो उठा के ला के तो ऐसे इसमें फीड डालते हैं और इधर से ये फीड खाती हैं। तो उसके अलावा हम आपको पानी वाला बर्तन दिखाएं अगर, तो ये पानी वाला इनका बर्तन है और इधर से इन्होंने पानी पीना है। और जो अंडे देती हैं, जिस तरह ये बर्तन में फीड खाती हैं और बर्तन में ही अंडे, बर्तन में ही पानी पीती हैं, इस तरह ये एक इनके लिए छोटी टोकरियाँ हैं, ये बर्तन है, इस तरह इधर से ही अंडे निकाल देती हैं। जी आप अंडों पे एक दफ़ा दिखा दें इनको, ये देखें अभी इधर 2 4 6 अंडे पड़े हुए हैं। इस तरह अगर जब सुबह का वक्त होता है तो बहुत ज़्यादा अंडे होते हैं, वो एक वक्त में पूरी पेटी भी अंडे निकालते हैं, वो बाल्टी में लेके जाके अंदर उसको सेट करते हैं। तो उसके अलावा हम आपको दिखाएं, इधर आएँ, कि ये जो है ये काफ़ी मुर्गियाँ, इनकी कगली छोटी हैं, ये जाली के अंदर है, दूसरी साइड पे हैं। इनकी वजह ये है कि ये थोड़ी बीमार हैं, डिस्टर्ब हैं, ये अंडे नहीं देती, इसलिए इनको साइड पर रखा हुआ है। ये अंडे दे रही हैं, ये सही हैं। इनमें एक कुक्कड़ है जिसको मुर्गा है बहुत बड़ा। तो ये पूरा जो है ना, इस पूरे फार्म में सिर्फ एक ही मुर्गा है, एक सारी मुर्गियाँ हैं। तो ये अपनी फीड की वजह से जो है ना वो अंडे देती हैं, फीड ही इतनी ज़्यादा गर्म है। तो हम आपको किसी मुर्गी का भी मुआयना करवाते हैं। ये मुर्गी मुझे अच्छी लग रही है जी, ये मुर्गी देखें। और अभी ये लाइट में ये काफ़ी, और मुझे काफ़ी वजनी लग रही है, तकरीबन 2 किलो की लग रही है। इसने फीड भी खाई है, पानी भी पिया हुआ है, और ये मुर्गी का भी जो है ना वो वज़न भी अच्छा है और ये अच्छे अंडे भी दे रही होगी, प्रोडक्शन भी इसकी अच्छी हो रही होगी। तो ये बहुत मुनाफा बख्श कारोबार है। और हम आपको ये बता दें कि ये मुर्गियाँ जब हमारे काम की नहीं रहती 2 साल के बाद, तो फिर इनको हम सेल कर देते हैं। सेल किधर करते हैं, पेशावर के पठान जो हैं लोग, वो इधर से आके हमसे मुर्गियाँ ले जाते हैं। अभी जैसे मुर्गे वो हम आपको दिखाएं, इधर आए, इधर वो दिखाएं, वो मुर्गा मुर्गी से ब्रीड कर रहा है, लेकिन ये सिर्फ एक ही मुर्गा है, ये सबको ऐसा नहीं कर सकता। उसकी वजह ये है कि ये वैसे अंडे होते भी नहीं हैं, ये एक फार्मी अंडे हैं, ये फीड ही इतनी गर्म है उसकी वजह से अंडे देते हैं। और हम आपको बताएं कि ये मुर्गी जब सेल हमने करनी होती है तो अंडे का रेट अगर ज़्यादा हो तो फिर मुर्गी का भी रेट ज़्यादा होता है। तो इसी वजह से हम यानी कि काफ़ी ज़्यादा जो है मुनाफा कमा रहे हैं। और इसमें तकरीबन 1500 मुर्गी इसमें है और 1000 ऊपर वाले में 2500 है। हमने 3000 मुर्गी इसमें जो है ना वो चूज़े के तौर पे लाई थी, चूज़ा एक लाया था, उनको यानी कि हमने पाला था और वो इनकी पालतू इसके यानी कि इनकी परवरिश करने के बाद ये
इतनी इतनी बड़ी हो गई कि ये मुर्गियाँ हो गई हैं। तकरीबन ये 4.5 माह के बाद जाके अंडा देना शुरू हो जाती हैं। उसके बाद इनका अंडा थोड़ा सा छोटा होता है, उसके बाद जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है और ये अंडा थोड़ा बड़ा करती जाती है। और हम आपको बताएं कि इनको सिर्फ एक ही जो है ना वो बंदा संभालता है, उसका नाम है नासर, और ये हमारा एम्प्लॉय है और बहुत ज़्यादा काम करता है। भैंसों का चारा भी काटता है हमारी हवेली से, खेत से, उधर से उनका दूध भी निकालता है, बहुत हेल्प करता है हमारी और बहुत अच्छा आदमी है नासर। वो कैमरे के सामने नहीं आना चाहता। और आपको कैसा लगा हमारा फार्म, हमारा काम और हमारी वीडियो ख़ास तौर पे स्पेशली, तो आप हमें कमेंट्स करके बताइएगा। और अगर आप ये काम शुरू करना चाहते हैं तो हम आपकी हेल्प भी कर सकते हैं। तो आप हमारे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो हम अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में देंगे, तो आप ये काम भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? प्लीज़ लाइक, हमारा चैनल प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। और हमारी नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो भी इसी तरह के रिलेटेड होगी, तो वो भी हम इंशाल्लाह कल जल्दी ही अपलोड कर देंगे। थैंक यू।